मोबाइल से कनेक्ट रहना आसान है, लेकिन असली मज़ा है मिट्टी से कनेक्ट रहने में। गार्डनिंग वो जादू है जहाँ हर बीज आपको सब्र सिखाता है, हर पत्ता उम्मीद दिलाता है और मिट्टी की खुशबू याद दिलाती है कि असली जड़ें यहीं हैं। जब आप पौधे लगाते हो तो सिर्फ गार्डन ही नहीं, अपनी ज़िंदगी भी हरी भरी बनाते हो। इसलिए दोस्तों, रोज़ थोड़ा सा टाइम पौधों को दो, क्योंकि ये सिर्फ पौधे नहीं, आपकी पर्सनल हैप्पीनेस बैटरी चार्ज करते हैं। गार्डनिंग करो और अपनी लाइफ को ग्रीन और क्लीन बनाओ।